नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। हमने एक बैकलाइट खोली हुई है टीवी की, और बैकलाइट की जगह पर हमने एक नया जुगाड़ किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने छोटी एलईडी लगाई थ्री वोल्ट की। इसमें 6 वोल्ट का पेन जो बैकलाइट पैनल है वो नहीं है, इसमें 3 वोल्ट का पैनल है। तो हम देखते देखिए वर्क करता है कि नहीं करता है। पहले हम इसके पास वाली एलईडी को देखते हैं। ये देखिए कंप्लीट ही वर्क कर रहा है। फिर ये देखते हैं ये वर्क कर रहा है। जैसे कि जानते हैं आप कि हम एक जुगाड़ कर रहे हैं। आप सोच रहे होंगे इतने में तो नया ही पैनल स्ट्रिप आ जाती होगी, बैकलाइट स्ट्रिप। पर जुगाड़ जुगाड़ की जगह होता है। आप ऐसा ना करें के पास अगर बजट की कमी हो या अर्जेंट किसी कस्टमर को देना हो तो आप इस तरह का ट्राई कर सकते हैं। हम इसको आगे ऑन भी करेंगे। पहले मैं मोबाइल को स्टैंड से स्टैंड पे रख देता हूँ। ठीक है, हमारे पास अभी स्टैंड तो नहीं है, हम ऐसे रखते हैं। ये थोड़ा स्टेबल हो गया है। मैं इसका बोर्ड ले आता हूँ। ये इसका बोर्ड है दोस्तों, असेंबली टीवी। मैंने इसको रिपेयरिंग भी किया है। अगर बोर्ड का को रिपेयरिंग देखना हो तो मैं आपको बता दूंगा। ये देखिए ये फ़िल्टर भी मैंने डाला हुआ है, और ये फ़िल्टर भी डाला हुआ था, ये फ़िल्टर भी डाला था। ये इसका पूरा बोर्ड है। बोर्ड मेरे को शायद असेंबल ही लग रहा है। असेंबल टीवी ली थी इन्होंने। असेंबल क्या रहती है कि बहुत शानदार टीवी रहती है असेंबल। ये स्ट्रिप जो मैंने लगा दी अभी, देखिए बोर्ड को रख देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये हमने बैकलाइट पिन लगा दी। मैं भी पहली बार ट्राई कर रहा हूँ बैकलाइट का। ऐसा जुगाड़ मैंने कभी किया नहीं। देखते हैं क्या होता है, जो होगा वो देखेंगे। बैकलाइट ऑन होगी या नहीं होगी। अभी पैनल नहीं, डायरेक्टर मैंने बैकलाइट चेक करने के लिए मेरे पास और कोई उपाय नहीं है, तो मैं बोर्ड से चेक करता हूँ। ये देखिए बोर्ड ऑन हो गया है। मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए कंटिन्यूटी चल गई अपनी एलईडी बैकलाइट। ये देखिए 100% वर्क किया। 100% कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं। 100% वर्क किया। ये जानकारी कोई नहीं देगा आपको यूट्यूब में, पूरे यूट्यूब में ये बैकलाइट वाली जानकारी आपको कोई नहीं देगा। 100% वर्क किया इसने। पूरा यूट्यूब चेक कर लीजिए, आपको ये वाली बैकलाइट कोई नहीं देगा। ये देखिए 100% वर्क, कोई इशू नहीं, कोई दिक्कत नहीं। 100% सॉल्व प्रॉब्लम। आगे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा यूट्यूब चैनल काश इलेक्ट्रॉनिक। अभी चैनल बहुत सारे सब्सक्राइबर कम है, तो हाथ जोड़ के निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी वीडियो, और रियलिटी वीडियो, और बिल्कुल सही 100% वीडियो। सीरीज लैम्प पे लगा हुआ है, इसलिए बैकलाइट ऑन ऑफ हो रही है। 100% कोई दिक्कत नहीं। 100% चलेगी दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ 100% चलेगी बैकलाइट। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।